अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? ठीक हैं, अल्लाह के फजल से आप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ और सब खैरियत है। ये मैं आज आपको लीची का जूस बनाना सिखाऊंगी। ये लीची आजकल आई हुई है, बहुत मीठी लीची है। ये देखें, ये लीची है, इसको हम छीलेंगे और इसके लिए मुझे चाहिए ये चीनी भी, और चीनी और लीची। ठीक है, जब हम इसको छील लेंगे फिर हम इसका जूस बनाएंगे। ये देखें जी, ये लीची को छीला हुआ है मैंने। ये देखें, ये छीली हुई लीची है, इसके ऊपर के छिलके उतार दिए। ये जब बाज़ार से लेने जाए ना तो ये एक गुच्छे से मिलती है। पत्ते इसके साथ होते हैं, टहनियाँ इसके साथ होती हैं। फिर मैं उसको ला के उसको टहनियों से अलग करती हूँ, पत्तों से अलग करके फिर इनको धोती हूँ। धोने के बाद फिर इनको फ्रिज में रखते हैं और फिर जब जैसे हमारा दिल करता है, जब भी दिल करता है तो इसको उतने निकाल के और इसको छील के इसका जूस बना के पीते हैं। और ये बहुत फ़ायदेमंद है, सेहत के लिए भी ठंडा जूस होता है, गर्मियों में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और दिल को तस्कीन देता है। और दिल के मरीज़ ये जो बहुत अच्छा है, ये ब्लड प्रेशर के मरीज़, ये पेशेंट जो है ना, ये जूस पी सकते हैं और बहुत ही फ़ायदेमंद है। ठीक है जी, ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है छीली हुई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह की कुदरत है कि शक्ल देखें, पहले इसकी ऐसे हर चीज़ को अल्लाह ने एक कवर करके एक चीज़ में लपेट के दुनिया में भेजा है। सुभान अल्लाह। जब हम इसको छीलते हैं तो इसके अंदर से ये सुभान अल्लाह ऐसी चीज़ आती है। देखें कितनी प्यारी लग रही है, ये अल्लाह की कुदरत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। यानी कि ये ऐसी चीज़ है कि अल्लाह की कुदरत, हर चीज़ में अल्लाह की कुदरत नज़र आती है। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये जूस बहुत पसंद आएगा, आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। अब ये देखें, ये हमने छीला है और छीलने के बाद अब ये देखिए, अब इसके अंदर ये एक गुठली है, ये हम गुठली निकालेंगे, गुठली में समेत नहीं हमें जूस बनाना। ये देखिए, अब ये इसको निकाल के खोल के इसको फिर इसके अंदर से गुठलियाँ निकाल रही हूँ। गुठलियाँ एक साइड पे निकालते जाएंगे और ये इसका जो गुदा है वो एक साइड रखते जाएंगे। ठीक है जी, ये देखिए, ये अब आहिस्ता आहिस्ता मैं सारी छील रही हूँ और ये सब छील गई हैं। और इसकी गुठली भी दिखाएं जी, ये कैसी गुठली निकलती है। और इसकी गुठली निकाल के ये देखिए कितनी प्यारी, अंदर से गुठली भी कितनी प्यारी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये देखिए, ये अल्लाह की कुदरत है। ये देखिए, ठीक है जी। अब ये सारी हमारी ये देखिए, ये सारी ये हो गई हैं, गुठलियाँ निकल गई हैं। अब हम इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, अब ये सारी गुठलियाँ छीली गई हैं, निकाली गई हैं और ये देखिए, ये ऐसे करके ये हो गया। अब इसको हम ग्राइंड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने इसमें ये लीची डाल दी है और अब हम इसमें ये पानी डालेंगे। ठीक है जी। अब इसमें हम शुगर डालेंगे। ठीक है, चीनी हम डालेंगे अभी अपने हिसाब से हम डालेंगे। तकरीबन मेरे ख्याल में 5-6 चम्मच इसमें डल जाएंगे, क्योंकि ये 2 गिलास बन रहा है और मैंने इसलिए इसमें थोड़ी अभी बना रही हूँ। वो आपकी मर्ज़ी, आपने जितना बनाना हो। ज़्यादा लीची होगी तो ज़्यादा पानी इस्तेमाल होगा, ज़्यादा चीनी इस्तेमाल होगी, वो अपने हस्बे ज़ायका जैसे आप वो करेंगे। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा ये जो जूस है, ये इस तरह का ये जूस हमारा तैयार होता है। अब हम इसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या आप देख सकते हैं, अगर आप इसको छाननी में भूनना हो तो फिर भी आप छन्नी में डाल सकते हैं, क्योंकि कोई थोड़ा बहुत रेशा कोई चीज़ रह जाए तो किसी को पसंद होता है, किसी को नहीं, वो भी आप कर सकते हैं। और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छा ये जूस बन गया है, बहुत ही टेस्टी है और बहुत प्यारा लग रहा है, और शक्ल से भी और टेस्ट में भी इंशाल्लाह ताला आपको ज़रूर पसंद आएगा और आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरी इस रेसिपी को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें, क्योंकि आपकी दुआओं से, आपके कमेंट से, आपकी लाइक से मेरा चैनल आगे बढ़ेगा। और हमें खुशी होती है कि आप जब कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। ठीक है जी, इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह निगहबान।